अरे आपके पापा आए घर पे, उन्हें भेज दो। अरे पापा, बाहर कुछ लोग आए, वो आपको बुला रहे हैं। ठीक है बेटा, मैं देखता हूँ। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी बताइए भाई। हमारे मोहल्ले में मस्जिद तामीर हो रही है, क्या आप उसमें हिस्सा लेना चाहेंगे? माफ करना बेटा, मैं 3 महीने से बेरोजगार बैठा हूँ। आपको देने के लिए मेरे पास कुछ नहीं है। कोई बात नहीं चाचा, अल्लाह आपको रोजी अता करे। रुको भाई। जी बताएं। आप 1 मिनट रुको, मैं अभी आता हूँ। बेटा तुमने उन लोगों को क्यों रोक लिया? पापा मेरे पास कुछ पैसे जुड़े हुए हैं, मैं अभी लेके आता हूँ। पापा ये रहे पैसे। बेटा ये तो तुम्हारे बर्थडे के पैसे थे। पापा बर्थडे में तो जिंदगी का 1 साल कम होता है, क्यों ना मैं ये पैसे अल्लाह की राह में खर्च कर दूं, क्योंकि अल्लाह की राह में पैसे खर्च करने से